जंगल में कई पक्षी रहा करते थे। इनमें मीनू चिड़िया, कालू कौवा भी रहते थे। कालू कौवा और मीनू चिड़िया आपस में बहुत ही ज्यादा अच्छे दोस्त थे। कालू कौवे, हमारे जंगल में किसी भी चीज की कमी नहीं है, परंतु बस एक ही समस्या है कि हमारे जंगल में आजकल गर्मी बहुत ही ज्यादा बढ़ गई है। कई पक्षी तो गर्मी के कारण मर भी चुके हैं। हाँ मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। इतनी गर्मी में अब तो भोजन ढूंढना भी बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। हाँ, परंतु हमें जैसे कैसे भोजन तो ढूंढना ही पड़ता है, क्योंकि हमें अपने बच्चों को भोजन भी तो खिलाना होता है ना। हाँ मीनू चिड़िया, मुझे तो लगता है कि हमारे जंगल में बहुत ही तेज बारिशें होने वाली हैं, क्योंकि देखो आजकल गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ गई है और गर्मी के बाद तो जंगल में बारिशें बहुत ही ज्यादा तेज होती हैं। Please subscribe, like and press the bell icon. शायद तुम ठीक कहते हो कालू कौवे। अगले दिन सब कुछ ठीक चल रहा होता है कि अचानक आसमान पर काले काले बादल छा जाते हैं और एक बादल जोर से गरजता है और काफी तेज आवाज आती है। अरे मीनू चिड़िया तोते, आसमान पर कितने काले काले बादल छा गए हैं और हवाएं भी कितनी तेज चल रही हैं, जैसे मानो जंगल में तूफान आ गया हो। लगता है बहुत जोरों से बारिश होने वाली है और हमारे जंगल में तो घोंसले शदीद गर्मी होने के कारण ऊपर से खुले हुए हैं। अब तो हमारे अंडे और बच्चे भीग जाएंगे। मीनू चिड़िया, अब हम क्या करें? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। चलो हम सब अपने घोंसलों को ऊपर से बंद करने की कोशिश करते हैं। जोर जोर से बादल के गरजने और तेज हवा चलने के कारण जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है। सारे पक्षियों के घोंसले बारिश से भीगने लगते हैं और तो और तेज हवा के कारण छोटे मोटे पेड़ पौधे भी टूटकर हवा में उड़ने लगते हैं। हर तरफ तूफान जैसा माहौल था। सभी पक्षी भी परेशान आ गए थे। पापा, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, कहीं ये बारिश का पानी हमारे घोंसले तक न आ जाए। अरे राजू, तुम इन तूफानी बारिशों से ना डरो। जंगलों में तो ऐसी बारिशें होती ही रहती हैं। बस तुम अपने घोंसले में ही रहना, यहाँ से कहीं पर भी मत जाना। दूसरी तरफ मीनू चिड़िया अपने बेटे मानो चिड़े को भी घोंसले में रहने का ही बोल रही होती है। हाँ मम्मा ठीक है, मैं अपने घोंसले से बाहर कहीं पर भी नहीं जाऊंगा। तेज बारिश के कारण जंगल में पानी ही पानी हो जाता है, जिसके कारण पक्षियों के अंडे और कई बच्चे पानी में ही डूब जाते हैं। कालू कौवे, तेज बारिश के कारण जंगल में पानी तो बढ़ता ही जा रहा है और तो और बहुत सारे पक्षी और उनके अंडे पानी में ही डूब गए हैं। मीनू चिड़िया और कालू कौवा ऐसे बातें कर रहे होते हैं कि वहाँ से एक बुलबुल जा रही होती है। वे बुलबुल उस पानी में ही गिर जाती है और वे मीनू चिड़िया से कहती है, कालू कौवे, मीनू चिड़िया, मुझे बचाओ, मैं इस पानी के बहाव से आगे निकल जाऊंगी, मुझे बचाओ। हाँ बुलबुल बहन, मैं अभी आपको बचाती हूँ। वहीं दूसरी तरफ मानो चिड़े का घोंसला भी पानी में डूब जाता है और मानो चिड़ा भी पानी में डूबने लगता है। वो देखो मीनू चिड़िया, तुम्हारा मानो चिड़ा पानी में बह रहा है। इसे तो उड़ना भी नहीं आता है, इसे तो बचाना होगा हमें। हाय रे, अब मैं क्या करूं? एक तरफ बुलबुल बहन पानी में बह रही है, तो दूसरी तरफ मेरा मानो चिड़ा पानी में डूब रहा है। मैं अब किसको बचाऊं? मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारे मानो चिड़े को बचा लूंगा। तुम जाके बुलबुल बहन की मदद करो। ये कहकर फौरन कालू कौवा मानो चिड़े को बचाने के लिए निकल जाता है। मानो चिड़ा पानी के तेज बहाव के कारण बहुत दूर निकल गया होता है। मुझे कुछ भी करके मानो चिड़े को बचाना ही होगा, वरना मीनू चिड़िया मानो चिड़े के बिना कैसे रहेगी। और फिर कालू कौवा फौरन जल्दी से मानो चिड़े के पास जाता है और उसे अपने पंजों से उठा लेता है।
कालू कौवा जल्दी से मानो चिड़े को एक बड़े पेड़ की तरफ ले जा रहा होता है कि अचानक एक पेड़ की बड़ी सी टहनी कालू कौवे से टकरा जाती है और तेज हवा के कारण कालू कौवा नीचे पानी में ही गिर जाता है और मानो चिड़े का वजन कम होने के कारण वे जाकर जमीन पे गिर जाता है। वहीं पर फौरन मीनू चिड़िया भी आ जाती है और वे तो कालू कौवे को पानी में देखकर बहुत ही ज्यादा चिंता में आ जाती है। अरे ये क्या हो गया, मैं तो पानी में गिर गया हूँ, अब मैं तो उड़ भी नहीं पा रहा हूँ। अब तो मैं भी कालू कौवे को नहीं बचा सकती हूँ क्योंकि वे तो बहुत ही ज्यादा गहरे पानी में गिर गया है। परंतु कालू कौवे ने अपनी जान पर खेल के मेरे मानो चिड़े की जान बचाई है। मैं अब क्या करूँ, कालू कौवे की जान कैसे बचाऊं? बस फिर क्या था, पानी गहरा होने की वजह से कालू कौवा उस पानी के अंदर ही डूब जाता है। थोड़ी ही देर के बाद बारिश भी रुक जाती है और पूरे जंगल में ये बात फैल जाती है कि कालू कौवे ने मानो चिड़े को बचाने के लिए अपनी जान खो दी है। सच में मीनू चिड़िया, तुम्हारा दोस्त कालू कौवा तुम्हारा सच्चा दोस्त था। इसने अपनी जान पर खेलकर तुम्हारे मानो चिड़े की जान बचाई है और अब देखो कालू कौवा पानी में डूबकर मर गया है। तुमने बिल्कुल ठीक कहा, कालू कौवे ने अपनी दोस्ती बहुत अच्छे से निभाई है। काश के कालू कौवा जिंदा होता। वहीं दूसरी तरफ बारिश रुकने के कारण पानी का तेज बहाव भी रुक जाता है और इस बहाव में बहने वाली हर चीज दूसरे जंगल की जमीन पर आ जाती है। वहीं कई पक्षियों के टूटे हुए अंडे और पेड़ पौधे और तो और कालू कौवा भी इसी जमीन पर आ गया था। वहीं से रानी कौवी की एक सहेली भी गुजर रही होती है कि उसकी नजर कालू कौवे पर पड़ती है। वे फौरन कालू कौवे के पास आती है। ये तो मेरी दोस्त रानी कौवी के पति जी हैं। ये तो बेहोश हो गए हैं। मुझे जल्दी से वैद्य जी को बुलाकर लाना होगा ताकि वे इनका इलाज कर सकें। यह कहकर वे कौवी वैद्य जी को बुलाने के लिए चली जाती है। कुछ देर के बाद वैद्य जी आ जाते हैं और वे कालू कौवे को होश में ले आते हैं। मैं कहाँ हूँ? मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। मैं यहाँ कहाँ से आ गया? कौवे, तुम बेहोश हो गए थे, लेकिन अब तुम बिल्कुल ठीक हो चुके हो। कौवे भाई, आप बेहोश कैसे हुए और आप हमारे जंगल में कैसे आकर गिर गए? हमारे जंगल में तेज बारिश की वजह से सैलाब आ गया था और मैं उस सैलाब के पानी में डूब गया था। लगता है मैं उस पानी के बहाव की वजह से इस जंगल में आकर गिर गया हूँ और मैं बेहोश हो गया था। आपके साथ इतना कुछ हो गया और आपकी पत्नी रानी कौवी को तो ये बात पता ही नहीं है। मैं अभी रानी कौवी की माची के घर जाती हूँ और रानी कौवी को सब कुछ बताती हूँ। नहीं भाई, तुम रानी कौवी को कुछ भी मत बताना। रानी कौवी अभी कुछ ही दिनों पहले अपनी माँ के घर रहने के लिए गई है। बिला वजह वो परेशान हो जाएगी। चलो कौवी बहन, मैं अब अपने जंगल चलता हूँ। ना जाने मेरा राजू कौवा कैसा होगा, वे ठीक भी होगा या फिर नहीं। यह कहकर वे कालू कौवा फौरन अपने जंगल की तरफ चला जाता है। कालू कौवा अपने जंगल में आ जाता है। सभी पक्षी कालू कौवे को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं। राजू, मेरे बेटे, तुम बिल्कुल ठीक हो। मुझे तो बहुत चिंता थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि तुम भी उस सैलाब के पानी में डूब गए होगे। कालू कौवे, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने अपनी जान पर खेलकर मेरे मानो चिड़े की जान बचाई है। यकीनन तुमसे अच्छा दोस्त मुझे आज तक कोई भी नहीं मिला है। पक्षियों, तुम सबके अंडे और बच्चे तो ठीक है ना? ज्यादा नुकसान तो नहीं हुआ है ना? नहीं कालू कौवे, जंगल के काफी पक्षियों के अंडे टूट गए हैं, लेकिन उनके बच्चे बिल्कुल ठीक हैं। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें हर मुश्किल के समय में अपने दोस्तों की मदद करनी चाहिए, न ही उनको मुश्किल के समय में छोड़कर चले जाना चाहिए। ये कहानी एक छोटे से जंगल की है जिसमें काफी सारे पक्षी रहते थे।
जंगल के पक्षी आपस में बहुत ज्यादा लड़ते थे। कोई भी पक्षी किसी पक्षी से अच्छे से बात भी नहीं करता था और कालू कौवे ने तोते का घोंसला जमीन पर गिरा दिया था, जिसके कारण तोते का कालू कौवे के साथ झगड़ा था। बस इसी तरह जंगल के पक्षी आपस में बहुत ज्यादा झगड़ते और आपस में एक दूसरे से बात भी नहीं करते थे। पहाड़ों की तरफ चट्टान पर एक मीनू चिड़िया ने अपना एक लकड़ियों का पक्का घर बनाया हुआ था, जिसमें मीनू चिड़िया रहती थी। मीनू चिड़िया भी जंगल के पक्षियों से बहुत ज्यादा तंग आ चुकी थी। जब ही मीनू चिड़िया ने अपना घर चट्टान पर बना लिया था और मीनू चिड़िया को लड़ाई झगड़ा बिल्कुल भी पसंद नहीं था। एक दिन दूसरे जंगल से एक तोता मीनू चिड़िया के पास आता है और मीनू चिड़िया से कहता है, मीनू चिड़िया, बादल का संदेश लेकर आया हूँ। बादल भैया ने कहा है कि कुछ ही दिनों में जंगल में बहुत जोरों से बारिश होने वाली है। बस यही बात मैं आपको बताने के लिए आया हूँ। ठीक है तोते, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे ये बात बताई। आइए थोड़ी देर तो बैठिए, मैं आपको पानी पिलाती हूँ। मीनू चिड़िया, मुझे अभी चलना चाहिए। मुझे ये खबर जाकर और पक्षियों को भी देनी है। फिर वे तोता वहाँ से चला जाता है। बारिशें होने ही वाली हैं और अभी तक जंगल में किसी भी पक्षी ने अपना पक्का घर नहीं बनाया है और तो और पक्षियों ने अंडे भी दिए हुए हैं। अगर तेज बारिश हो गई तो पक्षियों के अंडे खराब हो जाएंगे। मुझे कुछ करना ही पड़ेगा अब। लेकिन मैं क्या करूं? जंगल के सभी पक्षी तो आपस में लड़ते रहते हैं। मैं उनको कैसे समझाऊंगी कि सब मिलकर एक साथ काम करें ताकि काम जल्दी हो जाए। चलो मैं पक्षियों के पास जाती हूँ, क्या पता वो मेरी बात मान जाएं। फिर मीनू चिड़िया जंगल के पक्षियों के पास चली जाती है। तोते भाई, बादल भैया का संदेश आया है कि हमारे जंगल में बारिशें होने ही वाली हैं और अभी तक आप में से किसी भी पक्षी ने अपना पक्का घर नहीं बनाया है और अब समय भी बहुत कम बचा है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जंगल के सब पक्षी एक साथ मिलकर एक घर बनाएं, जिसमें जंगल के सभी पक्षी बारिश के दिन गुजार सकें। मीनू चिड़िया, मैं इस कालू कौवे के साथ कभी भी काम नहीं करूँगा। इस कालू कौवे ने मेरा घोंसला जमीन पर फेंक दिया था। अगर ये कालू कौवा मुझसे माफी मांग ले तो मैं सब पक्षियों के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है तोते भाई, मैं कालू कौवे से जाकर कहती हूँ कि वे आपसे आकर माफी मांग ले। ये कहकर मीनू चिड़िया कालू कौवे के पास चली जाती है। कालू कौवे, बादल भैया का संदेश आया है कि हमारे जंगल में बारिशें होने ही वाली हैं। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जंगल के सब पक्षी मिलकर एक बड़ा सा घर बनाएं, जिसमें सभी पक्षी अपने बारिश के दिन गुजार सकें। लेकिन तोता कह रहा है कि तुमने तोते का घोंसला जमीन पर फेंक दिया था, इसीलिए तोता तुम्हारे साथ मिलकर कभी काम नहीं करेगा। कालू कौवे, मैं तुमसे कह रही हूँ, जाके तोते से माफी मांग लो ताकि बारिश के दिन हम सब पक्षियों के आराम से गुजर सकें। मीनू चिड़िया, मैं तोते से जाकर कभी भी माफी नहीं मांगूंगा, क्योंकि तोते ने पहले मुझसे जबान लड़ाई थी। जभी तो मैंने तोते का घोंसला जमीन पर फेंका था। लगता है ये तोता और कालू कौवा एक दूसरे के साथ काम नहीं करेंगी। चलो मैं बुलबुल बहन के पास जाती हूँ। फिर मीनू चिड़िया बुलबुल के पास आती है और बुलबुल से भी यही कुछ कहती है कि बादल का संदेश आया है और सभी पक्षी मिलकर एक साथ घर बना लें। मीनू चिड़िया, मैं उस गंदे कबूतर के साथ कभी भी काम नहीं करूँगी। तुम्हें पता है ये गंदा कबूतर क्या करता है? बुलबुल बहन, कबूतर जो भी करे हमें इससे क्या, हमें तो बस एक साथ मिलकर काम करना है ताकि बारिशों के दिन आप सब पक्षियों के आराम से गुजर सकें। मीनू चिड़िया, तुम जा सकती हो, लेकिन मैं उस गंदे कबूतर के साथ कतई काम नहीं करूँगी। बुलबुल की ये बात सुनकर मीनू चिड़िया उदास हो जाती है और वे अपने घर की तरफ चली जाती है। मैंने जंगल के पक्षियों को कितना समझाया कि सब साथ मिलकर एक साथ काम कर लें, लेकिन कोई भी पक्षी मेरी बात नहीं मान रहा है। अब जब बारिश होगी तो इन सब पक्षियों के अंडे खराब होंगे, जब इन पक्षियों को सबक मिलेगा
कि मैं इन पक्षियों को क्यों समझा रही थी। अगली सुबह हो जाती है। जंगल में काले काले बादल छा जाते हैं और थोड़ी ही देर में जंगल में जोरों से बारिश शुरू हो जाती है। बाप रे, बारिश शुरू हो गई। मीनू चिड़िया ठीक कह रही थी कि कुछ दिनों में बारिश शुरू हो जाएगी। इस बारिश का पानी कितना ठंडा है। बाप रे, ये बारिश का पानी कितना ठंडा है। लेकिन मैं ये ठंडा पानी सहन कर सकता हूँ, लेकिन उस कालू कौवे से कभी माफी नहीं मांग सकता। इस गंदे कबूतर को तो देखो कैसे बारिश में भीग रहा है। ये नहीं आकर मुझसे माफी मांग लेता ताकि हम सब पक्षी मिलकर एक साथ काम कर लेते। मैं क्यों मांगू इस बुलबुल से माफी? गलती मेरी थोड़ी ना थी, गलती तो इस बुलबुल की थी। माफी भी यही मांगेगी। आज तो बारिश बहुत हल्की है, लेकिन अगर कल बारिश बहुत तेज हो गई तो पक्षियों के अंडे खराब हो जाएंगे। मैं एक बार फिर पक्षियों के पास जाती हूँ और उनको जाकर समझाती हूँ। फिर मीनू चिड़िया दोबारा से जंगल के पक्षियों को समझाने के लिए वहाँ से चली जाती है। कालू कौवे, मैं तुमसे एक बार फिर कह रही हूँ, आज बारिश हल्की है। अगर कल तेज बारिश हो गई तो तुम सब पक्षियों के अंडे खराब हो जाएंगे। इसीलिए तुम जाके तोते से माफी मांग लो। मीनू चिड़िया, तुम मेरे ही पीछे क्यों पड़ी हो? तुम जाके उस तोते को क्यों नहीं कहती कि वह मुझसे माफी मांगे? लेकिन कालू कौवे, गलती तो तुम्हारी है ना, इसीलिए माफी भी तुम्हें ही मांगनी चाहिए। मीनू चिड़िया, तुम यहाँ से चली जाओ। मुझे पक्षियों के साथ मिलकर कोई भी काम नहीं करना है। कोई भी पक्षी मीनू चिड़िया की बात नहीं मानता, इसीलिए मीनू चिड़िया उदास होकर वापस अपने घर में चली जाती है। मुझे क्या, नहीं करेंगे पक्षी मिलकर काम। जब इन पक्षियों के अंडे खराब होंगे तो ही इनको सबक मिलेगा कि मैं इन पक्षियों को क्यों समझा रही थी। अगले दिन जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो जाती है। पूरे जंगल में पानी ही पानी होता है। जंगल के पक्षी बहुत ज्यादा परेशान आ गए थे। बाप रे, पूरे जंगल में तूफान आ गया है। जंगल में पानी ही पानी हो गया है। अब मैं क्या करूं? बाप रे बाप, ये जंगल में पानी ही पानी हो गया है। अगर गलती से भी मेरा एक अंडा इस पानी में गिर गया तो मेरा तो अंडा खराब हो जाएगा। मैं क्या करूं? मीनू चिड़िया का घर एक चट्टान पर बना हुआ था, इसीलिए पानी मीनू चिड़िया के घर तक नहीं आया था। बारिश कम होने की जगह आहिस्ता आहिस्ता और बढ़ती जा रही थी और जंगल में पानी भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा था। जंगल के पक्षी भी बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे। ये पानी आहिस्ता आहिस्ता मेरे घोंसले तक आने वाला है। मैं अपना अंडा एक विशाल पेड़ पर रख देता हूँ ताकि मेरा अंडा खराब ना हो। फिर कालू कौवा अपना अंडा लाकर जंगल के ऊंचे वाले पेड़ पर रख देता है। कालू कौवे की देखा देखी में जंगल के सभी पक्षी भी अपने अपने अंडे लाकर ऊंचे पेड़ पर रख देते हैं। लेकिन बारिश बहुत ज्यादा तेज हो रही होती है, जिसके कारण वे पानी उस ऊंचे पेड़ तक भी पहुंच जाता है और जंगल के सभी पक्षियों के अंडे पानी में गिर जाते हैं। बाप रे, मेरा अंडा पानी में गिर गया है। मेरा भी अंडा पानी में गिर गया है। और मेरा भी अंडा पानी में गिर गया है। मेरा अंडा भी पानी में गिर गया है। मैंने अगर मीनू चिड़िया की बात मान ली होती तो आज मेरा अंडा ऐसे पानी में नहीं गिरता। मेरी अपनी गलती के कारण मेरा अंडा पानी में गिर गया है। सभी पक्षियों ने मीनू चिड़िया की बात नहीं मानी थी, जिसके कारण सभी पक्षियों के अंडे पानी में गिर जाते हैं। बारिश बहुत तेज थी, जिसके कारण मीनू चिड़िया सभी पक्षियों को अपने घर में बुला लेती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि लड़ाई झगड़ा करने से हमारा अपना ही नुकसान होता है।